મધ્યપ્રદેશના દેવાસમાં કરુણાતિકા સર્જાઈ છે જેમાં શહેરના નયા પુરા વિસ્તારમાં આગ લાગવાની ઘટના સામે આવી છે ઘટના સવારે સાડા ચાર વાગે બની હતી ઘરમાં મોટી આગના ધુમાડા અને ગોટે ગોટા જોવા મળ્યા હતા

પતિ પત્ની અને બે બાળકોનો સમાવેશ થાય છે ઘરના ભોતડીએ જ એક ડેરી ચાલતી હતી જેમાં આગ ફાટી નીકળી હતી અને ધીમે ધીમે આગ વિકરાળ સ્વરૂપ ધારણ કરી લીધું હતું થોડીવારમાં આગ આખા બિલ્ડિંગમાં પ્રસરી જતા અકસ્માત સર્જાયો તો બીજા માળે રહેતા પતિ પત્ની અને બે બાળકોના કરોડ મોત નિપજ્યા છે ઓળખ દિનેશ તેની પત્ની ગાયત્રી પુત્રી ગાયશિકા અને પુત્ર ચિરાગ તરીકે થઈ રહી છે તો દિનેશ વ્યવસાય સુથાર કામ કરતો હતો અને ઘરના ગ્રાઉન્ડ ફ્લોર પર ડેરી પણ ચલાવતો હતો આગ લાગવાનું કારણ હજુ અકબંધ છે તે જાણી શકાયું નથી વધુને વધુ માહિતી આવતાની સાથે આપણે આગનું કારણ પણ જાણીશું जो हमारे नहर दरवाजा थाना क्षेत्र में आता है देवास कस्बे में वहाँ पर एक डेयरी संचालक जो उसकी डेयरी की दुकान नीचे थी और ऊपर ही उनका परिवार निवास करता था आज हाल सुबह दुर्घटनावश वहाँ पर आगजनी की घटना हुई है मौके पर बी और नगर निगम दोनों की फायर ब्रिगेड और लोकल थाना बल और हमारा गश्त दस्ता पहुँचा था उन्होंने आग को बुझाया है अंदर कारपेंटर दिनेश कारपेंटर और आ, उनका परिवार जो डेयरी संचालक भी थे वो मौजूद थे और नाम है, आ, उस घटना में उस परिवार में लोगों की जान गई है वर्तमान में पुलिस के मौके पर है एफ एस एल टीम को इतला कर दी गई है हमने घटनास्थल को सील किया है आग किस वजह से लगी इसके कारणों का पता लगाया जा रहा है और प्रशासन से और नगर निगम से भी पुलिस टीम कोऑर्डिनेट कर रही है कि इस घटना को बेहद गंभीरता से हम लें और आग के कारणों का हम पता लगाएं और भविष्य में ऐसी दुर्घटनाएं नहीं हों इसके पुख्ता इंतजाम हम करें सो so, प्राइमा फैसी जो अभी हमें पता चला है डेयरी लोअर फ्लोर पर है ग्राउंड फ्लोर पर है और जो फैमिली थी वो सेकेंड फ्लोर पर थी फर्स्ट फ्लोर पूरा खाली था तो आग का जो ओरिजिनेशन है जो प्राइमर फेसी वो डेयरी जो ग्राउंड फ्लोर पर है वहाँ से हुआ है अब आ, ऐसा कुछ संभावना बताई जा रही है कि कुछ इन्फ्लेमेबल मटेरियल भी स्टोर करके फर्स्ट फ्लोर पर रखा गया था जिसकी वजह से आग और ज़्यादा बढ़ गई और सेकेंड फ्लोर पर होने के बावजूद भी आ, उन लोगों को रेस्क्यू नहीं किया जा सका और ना ही उनको इतना समय मिला तो इसका पूरा एनालिसिस अभी जब फैसिलिटी टीम आएगी उसके बाद हो पाएगा तो अभी पुलिस ने इसको जांच में लिया है नगर निगम की टीम भी इन्वॉल्व है और साथ ही हमारी एफ टीम आएगी उसका भी एक्सपर्ट एडवाइस हम लेंगे थैंक यू सर ठीक सर